हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं आपका दोस्त महेश कुमार। फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं दिस टॉपिक, टाइप्स ऑफ प्रोपल्सिव जेट इंजन। ओके, टाइप्स ऑफ प्रोपल्सिव जेट इंजन। फ्रेंड्स, इट इज turbo jet engine, ram jet engine, and one more is there friends. The third is turboprop, turboprop engine. Okay, so turbojet engine, ramjet engine, and turboprop engine. We will discuss only this turbojet engine and ramjet engine. Getting friends, what is turbojet engine? What is ramjet engine? We will discuss in detail. Friends, let's start. टर्बोजेट इंजन क्या होता है, कैसे वर्क करता है? वी विल सी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, टर्बोजेट इंजन यह ओपन साइकिल गैस टरबाइन पर वर्क करता है। ओपन साइकिल गैस टरबाइन प्रिंसिपल पर वर्क करता है। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, टर्बोजेट में एक डिफ्यूजर होता है, कंप्रेसर होता है, कंबशन चेंबर होता है, टरबाइन होता है एंड नोजल होता है। ओके, दीज आर द कंपोनेंट ऑफ टर्बोजेट इंजन। क्या क्या होता है? डिफ्यूजर, कंप्रेसर, कंबशन चेंबर, टरबाइन एंड नोजल। ओके, नाउ फ्रेंड्स, क्या होता है, इसका यूज जो है हाई एल्टीट्यूड और ऊंचाई पर एंड लॉन्गर डिस्टेंस के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कभी कभी आसमान में जब हम देखते हैं, स्काई में देखते हैं, तो बहुत हाई एल्टीट्यूड पर एक प्लेन जो है पास करता है एंड बैक साइड से जो क्या करता है, बहुत सारा गैस जो है पास करता है, जो क्या करता है फ्रेंड्स, बादल का शेप ले लेता है। इस लगता है कि यह एक लाइन में बादल जैसा फील होता है। सेम थिंग हियर, दैट इज द टर्बोजेट इंजन, क्योंकि यह क्या करता है, हाई एल्टीट्यूड पर एंड बहुत ही ऊंचाई पर एंड लॉन्गर डिस्टेंस के लिए हम इसको यूज करते हैं। ओके, एंड यह ओपन साइकिल गैस टरबाइन पर वर्क करता है। कंपोनेंट आप जान ही गए, यू नो दैट कंपोनेंट डिफ्यूजर, कंप्रेसर, कंबशन चेंबर, टरबाइन एंड नोजल। डिफ्यूजर का क्या काम होता है फ्रेंड्स, यह जो है, यह क्या करता है, यह एयर के प्रेशर को इंक्रीज करता है। देन दैट हाई प्रेशर एयर पास थ्रू द कंप्रेसर एंड उसका प्रेशर और इंक्रीज करता है। ओके, देन यहां से क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर एयर जो है कंबशन चेंबर में जाएगा, यहाँ पर फ्यूल सप्लाई होगा, बर्नअप होगा, हीट एडिशन होगा एंड हाई प्रेशर एंड हाई टेम्परेचर पर क्या करेगा, वह टरबाइन से पास करेगा। टरबाइन पे क्या होगा फ्रेंड्स, वर्क डन होगा, जिससे क्या होगा, यह कंप्रेसर रन करेगा। टरबाइन रन करेगा तो क्या होगा, टरबाइन जो है एक ही शाफ्ट पे होता है, जिससे कंप्रेसर रन करेगा, तो यह जो है साइकिल ऑटोमेटिक चलता रहेगा। क्या होगा फ्रेंड्स, यहां से टरबाइन से पास करने के बाद जो है हॉट बर्न गैसेस जो है नोजल से वेरी हाई वेलोसिटी से पास करेंगी, जिससे क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी अचीव होगा। तो यहाँ से क्या होगा, हमें जेट वेलोसिटी अचीव होगा, और यहाँ से क्या हो जाएगा, यह जो है वेलोसिटी ऑफ एयर यहाँ से इंटर करेगा। ओके, सो अगर हम देखें, अगर हम टीएस डायग्राम पर देखें फ्रेंड्स, टीएस डायग्राम पर देखें तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर वर्सेस एंट्रोपी। क्या होता है फ्रेंड्स, दिस इज द प्रेशर लाइंस, कांस्टेंट प्रेशर लाइंस। ओके, दिस इज द कांस्टेंट प्रेशर लाइंस। अब क्या होता है फ्रेंड्स, जो डिफ्यूजर होता है वह एयर के प्रेशर को इंक्रीज करता है, तो क्या हो जाएगा, आइडियली इट शुड गो आइसेंट्रोपिक। आइडियली क्या होता है फ्रेंड्स, इट विल गो आइसेंट्रोपिक, बट क्या होता है, इन एक्चुअल केस सम लॉसेस होते हैं, सो इट इज कमिंग लाइक दिस। ओके, आइडियली इट शुड पास थ्रू द आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, बट एक्चुअल में क्या होता है, इट इज एडियाबेटिक प्रोसेस होता है। सो 1 to 2 डिफ्यूजर में क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज करेगा। देन 2 to 3 क्या होगा, कंप्रेसर में एयर का प्रेशर इंक्रीज करेगा। अगेन दिस इज द आइडियल केस 2 to 3 dash, but actual it is 2 to 3. Then from here it is the heat addition, or we can say कंबशन चेंबर में जाएगा, तो कांस्टेंट प्रेशर पे क्या हो जाएगा,
हीट हीट सप्लाई होगा। सो हियर कांस्टेंट प्रेशर पे क्या होगा, हीट सप्लाइड होगा या ऐड होगा। देन यहाँ से क्या होगा फ्रेंड्स, इट विल पास थ्रू द टरबाइन, इट विल पास थ्रू द टरबाइन, या टरबाइन में एक्सपेंड होगा तो क्या होगा, आइडली इट शुड पास थ्रू दिस आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, बट एक्चुअल इट इज एडियाबैटिक प्रोसेस होता है। ओके, there is difference between isentropic and adiabatic process friend. When reversible adiabatic होगा तभी हम इसको क्या कहेंगे, आइसेंट्रोपिक कहेंगे। ओके, when reversible adiabatic रहेगा then it is known as isentropic, otherwise it is, if reversible is not there then it is only adiabatic, and this is not a isentropic process. Okay, some difference is there. So this is the adiabatic process, and here again it will pass through the nozzle. तो क्या होगा, nozzle से यह पास करेगा, and और we can say ये जो है यहाँ से expand करेगा। Getting friends? So this is the cycle involved in, so this is the process involved in this turbojet engine. Just remember this one friends. अगर क्वेश्चन अगर आता है टर्बोजेट इंजन क्या होता है, तो जस्ट राइट दिस वन, मेक दिस डायग्राम एंड मेक दिस टीएस डायग्राम। नाउ आई ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड क्या क्या होता है इसमें। डिफ्यूजर, कंप्रेसर, कंबसन चेंबर, टरबाइन, नोजल लगा होता है। एयर जो है, एयर का प्रेशर डिफ्यूजर एंड कंप्रेसर में राइज होता है। कंप्रेसर कंबसन चेंबर में बर्निंग होता है, जिससे टेम्परेचर ऑफ द बर्न्ड गैसेस इंक्रीज करेगा। हॉट गैसेस क्या होगा, हॉट बर्न्ट गैसेस होगा, हॉट बर्न्ट गैसेस टरबाइन से पास होता है, जिससे हमें वर्क अचीव होगा। एंड देन जो हॉट गैसेस हैं वो नोजल से पास करेगा, जिससे हाइट वेलोसिटी जेट अचीव हो जाएगा। ओके, इसे कहाँ यूज करते हैं, टर्बोजेट का यूज कहाँ करते हैं, हम हायर एल्टीट्यूड एंड लॉन्गर डिस्टेंस के लिए, कार्गो शिप के लिए हम यूज कर सकते हैं। ओके, कार्गो एयरक्राफ्ट के लिए यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। This is the turbojet engine. Now friends, we will discuss this ramjet engine क्या होता है। ramjet engine क्या होता है इसको हम देखेंगे फ्रेंड्स। ramjet engine में क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें कंप्रेसर और टरबाइन की जरूरत नहीं होती है। There is no need of compressor and turbine. Okay, डायरेक्टली क्या करते हैं हम, सुपरसोनिक डिफ्यूजर से डायरेक्टली हाई प्रेशर एयर हम जनरेट कर देते हैं। एंड यह हाई प्रेशर एयर जो है कंबसन चेंबर से पास करता है, जहाँ पे बर्निंग होगा, और हॉट बर्न गैसेस जो है सुपरसोनिक नोजल से पास करते हैं। इट मीन्स फ्रेंड्स, यहाँ पर मूविंग पार्ट जो है कुछ भी नहीं है। कंप्रेसर इज द मूविंग पार्ट, टरबाइन इज द मूविंग पार्ट। तो कंप्रेसर को हटा दिया, टरबाइन को भी हटा दिया। ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे, केवल सुपरसोनिक डिफ्यूजर लगा देंगे। दिस इज द सुपरसोनिक डिफ्यूजर। देन कंबसन चेंबर रहेगा, देन सुपरसोनिक नोजल रहेगा। ओके, तो एयर क्या होगा, एयर जो है डायरेक्टली सुपरसोनिक डिफ्यूजर से वेरी हाई प्रेशर पर अचीव होगा। दैट हाई प्रेशर एयर जो है वह कंबसन चेंबर से पास करेगा, जहां पर बर्निंग होगा, हॉट गैसेस डेवलप होंगी, टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, एंड अगेन जो बर्न्ड हॉट गैसेस हैं यह क्या होगा, सुपरसोनिक नोजल से पास करेगा, जिससे हाई वेलोसिटी, हाई थ्रस्ट डेवलप होगा। ओके, सो रिमेंबर दिस, compressor and turbine is no need in this ramjet engine. Now friends, इसका टीएस डायग्राम देखते हैं। तो टीएस डायग्राम में क्या हो जाएगा, यहाँ पर सुपरसोनिक डिफ्यूजर लगा हुआ है, तो यह क्या करेगा, डायरेक्टली यह एयर को कंप्रेस करके दिस प्रेशर पर लेके आएगा। ओके, यहाँ से यह जो है कंबसन चेंबर में पास करेगा, देन अगेन यहां से या डायरेक्टली सुपरसोनिक नोजल से पास करेगा। गेटिंग फ्रेंड्स, सो एडवांटेज क्या है, इसे मूविंग पार्ट्स नहीं है,
तो लेस मेंटेनेंस आएगा, और इसका यूज जो है हम प्लेन्स में या फाइटर जेट में हम करते हैं। ओके, सो दिस इज द रैमजेट इंजन, दिस इज द रैमजेट इंजन। होप फ्रेंड्स आपको क्लियर हुआ होगा। सो फ्रेंड्स मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, किसी भी पॉइंट पर मैं फिर से एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगा। सो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।